हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर दोस्तों आपको भी खांसी की समस्या है तो इसके लिए आपको एक मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा और 2 काली मिर्च तथा एक लौंग और उसमें थोड़ा मिश्री मिलाकर आपको मुंह में रखकर चूसने से आपको आपकी खांसी में ज़रूर लाभ मिलेगा। दोस्तों, अगर हमारे द्वारा बनाया गया यह वीडियो आपको पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।